गाइस अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो ना तो जो नीचे लाल वाला बटन है ना इस पर जल्दी से क्लिक करो और वीडियो को लाइक कर दो। जल्दी करो, वीडियो अपने आप चालू हो जाएगी। रात भर खांस रहा था, जा जाकर मेरे बाटले से 2 घूंट मार ले जा। नहीं पिएंगे हम तो नहीं पिएंगे, हड़िया दारू हम तो नहीं पिएंगे। दारू पीने से खांसी चली जाएगी क्या? अरे दारू में मेरा बाप का गराज चला गया, पूरा प्रॉपर्टी चला गया, खुद मेरा बाप चला गया, तेरा खांसी क्या नहीं जाएगा रे?